हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। जैसा कि मैंने आपको पहले पार्ट में बताया था कि एक्टिवा में नॉइज़ की प्रॉब्लम उसकी नंबर प्लेट की वजह से भी हो सकती है और सेंटर स्टैंड की वजह से भी हो सकती है। अगर आपने इन दोनों चीज़ों को चेक कर लिया है और फिर भी आपको नॉइज़ क्रिएट करने वाली प्रॉब्लम अभी तक नहीं मिली है, तो चलिए आज मैं आपको एक्टिवा में नॉइज़ प्रॉब्लम क्रिएट करने वाले 2 और रीज़न्स और उनका सॉल्यूशन बताता हूँ। और अगर आपने अभी तक पार्ट 1 नहीं देखा है तो प्लीज़ पहले जाके उसे देखिए। उस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो फ्रेंड्स, एक्टिवा में नॉइज़ आने का जो थर्ड रीज़न होता है वो होता है इसका फ्यूल कैप, ये वाला। अगर आप इसे ऐसे ही प्रेस करके देखेंगे तो इसमें से नॉइज़ आएगा ही आएगा, जो कि एक नॉर्मल बात है। बट इसमें एक स्प्रिंग लगा होता है जो इस कैप को ऊपर की तरफ पुश करके रखता है, जिसकी वजह से ड्राइव करते समय वाइब्रेशन के साथ इसमें कोई भी नॉकिंग साउंड नहीं आती और ना ही आनी चाहिए। और अगर फिर भी आपकी फ्यूल कैप में चलाते समय नॉकिंग साउंड आ रही है तो इसे चेक करने का ईजी मेथड है कि आप ड्राइव करते समय सिंपली इस फ्यूल कैप को ओपन कर दीजिए। तो इस फ्यूल कैप को ओपन करने के बाद अपनी स्कूटी को टेस्ट ड्राइव कीजिए। अगर तो साउंड इसमें से बंद हो जाता है तो इसका मतलब आपका जो नॉइज़ है वो यही फ्यूल कैप में से आ रहा है। अब इस फ्यूल कैप में से आ रहे नॉइज़ को ठीक करने के लिए सबसे पहले आप फ्यूल कैप के ऊपर की तरफ लगे इस मेटल की रॉड को हिलाकर चेक करिए कि कहीं ये लूज़ तो नहीं। अगर ये लूज़ है तो इस पर लगे स्क्रू को अच्छे से टाइट कर दें। इसके बाद इन रबड़ के कुशन्स और इस स्प्रिंग को चेक करें कि कहीं ये मिसिंग या डैमेज तो नहीं है। अगर आपको इन दोनों में से कोई चीज़ मिसिंग या डैमेज मिलती है तो उस डैमेज पार्ट को मार्केट से लाके खुद चेंज कर सकते हैं या फिर पूरे फ्यूल कैप को खुद से या सर्विस सेंटर से रिप्लेस करवा सकते हैं। और अगर आप इस फ्यूल कैप को खुद से रिप्लेस करना चाहते हैं या फिर चलना चाहते हैं हमारी चौथी नॉइज़ प्रॉब्लम की तरफ, तो इन दोनों के लिए ही आपको एक्टिवा की अपनी इस सीट को रिमूव करना होगा। और इसे रिमूव करने के लिए हमें कुछ टूल्स की ज़रूरत पड़ेगी। सबसे पहले हमें इन 2 लॉक्स प्लास्टिक के इन्हें रिमूव करना होगा। ये 2 12 नंबर के बोल्ट्स, उसके बाद ये 2 10 नंबर के बोल्ट्स हैं, एक ये स्क्रू है और फिर बाहर की तरफ हुक के पास एक 10 नंबर का बोल्ट होता है यहाँ पर, ये भी हमें रिमूव करना पड़ेगा। तो चलिए जल्दी से पहले हम इन सबको खोल लेते हैं। तो सबसे पहले हम इन 2 प्लास्टिक के लॉक्स को रिमूव करेंगे। इन्हें रिमूव करने के लिए आपको इस प्लास्टिक के लॉक के अंदर एक ये छोटी सी पिन दिखाई दे रही होगी, इसे आपको नीचे की तरफ प्रेस करना है किसी भी चीज़ से। ये देखिए हो गया। और इसके बाद ये लॉक जो है इजीली रिमूव हो जाएगा। चलिए दूसरी तरफ से भी लॉक रिमूव करते हैं। और अब इन दोनों 12 नंबर के बोल्ट्स को ओपन करते हैं। और अब इन दोनों 10 नंबर के बोल्ट्स को भी रिमूव करते हैं। इस स्क्रू को भी खोल लेते हैं और अब हुक वाले बोल्ट को खोलते हैं। इन सारे बोल्ट्स और स्क्रूज और लॉक्स को ओपन करने के बाद आपकी ये सीट आराम से बाहर आ जाएगी।
तो अब इस फ्यूल कैप को इजीली रिमूव किया जा सकता है। फ्यूल कैप को रिमूव करने के लिए ये वाले 2 स्क्रूज भी आपको खोलने पड़ेंगे। तो इस फ्यूल कैप को रिमूव करने के लिए इसे हम यहाँ से ऊपर की तरफ धकेलेंगे और ऊपर यहाँ पे दोनों साइड पे प्लास्टिक के लॉक होते हैं जो कि ऊपर की तरफ स्लाइड करने पे इजीली खुल जाएंगे। तो इसे हम ध्यान से आराम से बाहर निकालेंगे। ये लीजिए, फ्यूल कैप हमारा बाहर आ गया। फ्यूल कैप बाहर निकालने के बाद इसकी जो फ्यूल कैप की वायर होती है वो भी आपको रिमूव करनी होगी, ये वाली। इसे रिमूव करने के लिए सबसे पहले इस प्लास्टिक के कैप को हटाएंगे। ये लीजिए, प्लास्टिक का कैप रिमूव हो गया। और अब इस वायर को हम इजीली निकाल सकते हैं। ये देखिए। तो एक्टिवा में जो फोर्थ नॉइज़ प्रॉब्लम होती है उसे सॉल्व करने के लिए या चेक करने के लिए भी आपको ये सीट को रिमूव करना पड़ेगा। सीट रिमूव करने के बाद आपको अपनी एक्टिवा को स्टार्ट करना है। हमारी एक्टिवा स्टार्ट हो गई है और थोड़ा सा एक्सेलरेट करना है। तो फ्रेंड्स, ये जो आवाज़ आ रही है वो आ रही है इस मेटल की रॉड से, ये वाली। तो फ्रेंड्स, अगर आप गौर से देखेंगे, जब मैं एक्सेलरेट कर रहा हूँ तो ये रॉड पूरी वाइब्रेट कर रही है। तो फ्रेंड्स, इस नॉइज़ ने मुझे बहुत देर तक परेशान करके रखा। मैं जगह जगह देखता रहा, जगह जगह ढूंढता रहा कि नॉइज़ कहाँ से आ रहा है, और लास्ट में मुझे ये नॉइज़ यहाँ से मिला। और इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए आपके पास सिंपल सा सल्यूशन है। इस रॉड को आप यहाँ से खींचें, इस तरफ घुमाएं, यहाँ पर इसका लॉक लगा होगा। ये देखिए, ये रॉड आपकी रिमूव हो गई। इसे आप सिंपली रिमूव करके स्कूटर की डिक्की में रख लीजिए चाहे। तो फ्रेंड्स, ये रॉड एक्चुअली आप सोच रहे होंगे कि आखिर है क्या और ये क्यों दी गई है। तो ये रॉड इसलिए दी जाती है ताकि जब मैकेनिक हमारी स्कूटी की सर्विसिंग करते हैं या ये जो बैक की साइड है पूरी रिमूव करते हैं तो इसे ऊपर उठाते हैं। तो जब इसे ऊपर उठाते हैं तो ये रॉड इसके इनबिल्ट लगी होती है। इसे बाहर की तरफ निकाल के इससे हम डिक्की को हैंग करके ऊपर उठा लेते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, फाइनली अब आपकी एक्टिवा बिल्कुल ठीक हो चुकी होगी। अब आपको नॉइज़ प्रॉब्लम आने का कोई चांस ही नहीं है। तो चलिए अब इसे वापस रीपैक करते हैं। रीपैक करने के लिए सबसे पहले हमें इसकी जो केबल है फ्यूल कैप की वो वापस लगानी पड़ेगी। सबसे पहले फ्यूल कैप को बंद करेंगे। ठीक है जी, इसमें इस वायर को हमें यहाँ पर फंसाना होगा, इन जगह पे कुछ इस तरह से। ये देखिए, लग गई हमारी वायर। इसके बाद इसके ऊपर जो प्लास्टिक का कैप था उसे लगाना होगा। ये रहा इसका प्लास्टिक का कैप। हमारा प्लास्टिक का कैप भी फिक्स हो चुका है। चलिए अब इसे बंद करते हैं। इसे थोड़ा सा ऊपर की तरफ रखेंगे और नीचे स्लाइड करके प्रॉपरली चेक करेंगे कि इसके लॉक लग चुके हैं या नहीं। तो देखिए फ्रेंड, हमें यहाँ ऊपर की तरफ चेक करना है कि इसके लॉक प्रॉपरली लग चुके हैं कि नहीं। जैसे कि देखिए यहाँ पे ये दोनों लॉक्स अभी भी बाहर की तरफ है, इन्हें हमें इंसर्ट करना होगा।
देखिए फ्रेंड्स, अभी लॉक प्रॉपरली इंसर्ट हो चुके हैं और नीचे से भी हमारी फिटिंग प्रॉपर आ चुकी है। यहाँ पर अब वो वापस स्क्रू हम लगा देंगे। तो अब इसकी डिक्की को वापस रखते हैं। चलिए, अब जो इसके स्क्रूज और बोल्ट्स हमने रिमूव किए थे उसे वापस से फिक्स करते हैं। तो फ्रेंड्स, अब जो प्लास्टिक के लॉक्स यहाँ से रिमूव किए थे, अब उन्हें हम दोबारा फिक्स करेंगे। उन्हें फिक्स करने के लिए हमें ये जो प्लास्टिक का लॉक हमारा रिमूव हुआ था, इसे यहाँ से पीछे की ओर धकेलना होगा और इसे इंसर्ट करना होगा यहाँ पे, और इसे हल्का सा प्रेस करना होगा ताकि ये जो अंदर वाली पिन है इसके लेवल पे बराबर आ जाए। सेम हम दूसरे के साथ भी करेंगे। तो लीजिए, हमारी डिक्की जो है ऑलमोस्ट बंद हो गई है। अब हुक वाले बोल्ट को भी वापस लगा देंगे। थैंक यू फॉर वॉचिंग आवर वीडियो।